क्या हुआ? तुम्हारी अंगूठी लोहा परियों को जलाता है। माफ करना। तुम्हारे पंख अच्छे हैं। तुम में से कौन है इस लायक जो उस पंख वाले जानवर को खत्म करेगा, मेरी हार का बदला लेगा, मेरे पश्चात सिंहासन उसी का होगा। मलेफिसेंट! कैसी है इंसानों की दुनिया? मलेफिसेंट, मैं तुम्हें सावधान करने आया हूँ। वो तुम्हें मारना चाहते हैं। प्लीज मुझ पे यकीन करो।